तो ये है हमारा वेंटिलेटर मिंड्रे का। अभी हम स्टार्ट करेंगे वेंटिलेटर। ये है हमारा वेंटी सर्किट, इंस्पिरेटरी पोर्ट, ये हमारा एक्सपिरेटरी पोर्ट, ये हमारा टेस्लम। टेस्लम हम यूज करते हैं बेसिकली चेक करने के लिए कि वेंटिलेटर हमारा वर्किंग कंडीशन में है या नहीं। इसका 1000 ml ऑफ कैपेसिटी होता है। हमारा वेंटी पास है, तो अब मैं कंटिन्यू कर दूँ सीधे। तो ये अब हमारा स्क्रीन ओपन हो चुका है। मैंने न्यू अडल्ट पेशेंट सेलेक्ट किया, मेल, फीमेल, इन्वेजिव, नॉन इन्वेजिव। अगर मेरा पेशेंट वेंटी पे है तो मैं इन्वेजिव सेलेक्ट करूंगी, अगर सीपैप या बाईपैप पे है तो नॉन इन्वेजिव सेलेक्ट करूंगी। पेशेंट वेंटी में है तो मैं ACVCV मोड सेलेक्ट करूंगी नॉर्मली, असिस्टेंट वॉल्यूम कंट्रोल मोड। ये हमारा FiO2 जिसको मैं यहाँ से इंक्रीज कर सकती हूँ। ये हमारा टाइडल वॉल्यूम जो कि मेल और फीमेल में अलग होता है। बेसिकली हम मेल में 400 to 420 रखते हैं और फीमेल में रखते हैं 350 to 400 के बीच में। ये हमारा पीप, नॉर्मली हम पेशेंट का पीप रखते हैं 5 पे। आफ्टर दैट मैं स्टार्ट कर दूंगी वेंटिलेशन। सारी सेटिंग करने के बाद जैसे ही मेरा वेंटिलेशन स्टार्ट होगा तो ये मेरा जो टेस्लम है ये वर्क करेगा। दे सकते हैं इन्फ्लेट हो रहा है और डिफ्लेट हो रहा है।